क्या हाल है मेरे दोस्तों, सब ठीक है। आजकल यार कुछ समझ में नहीं आ रहा। सुष्मिता सेन को भी हार्ट अटैक हुआ कुछ दिन पहले। ये कोविड के बाद मेरे को ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ थोड़ा सा कुछ ना कुछ गड़बड़ है यार। आइदर पीपल आर गेटिंग मोर स्ट्रेस्ड और समथिंग इज रॉन्ग। ऐसे बहुत केसेस सुनने में आते हैं यार। यंग पीपल मीन 50 years ओल्ड आसपास में। और ये जो कॉफ है, अभी एज आई टोल्ड यू 2 weeks बैक ओनली आई वाज ऑन एंटीबायोटिक्स। और आज सुबह में उठा तो ये वापस एक कॉफ और एक कोल्ड काइंड ऑफ अ थिंग। ये पीछा छोड़ेगा कि नहीं यार, क्या मालूम यार। एनीवे, यू गाइस हैव अ ग्रेट डे, स्टे ब्लेस्ड एंड बी पॉजिटिव।